तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर दोस्तों आपके भी व्हाट्सएप पर मैसेज आते हैं और आपको पता नहीं चलता, जैसे कि नोटिफिकेशन आते हैं या मैसेज आता है कोई, आपको भी उसकी जो है ट्यून नहीं बजती है और आपके व्हाट्सएप पे जो है मैसेज आता है तो आपको पता नहीं चलता। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम का जो है सॉल्व हम इस वीडियो में करने वाले हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है। इस वीडियो के अंदर हम आपको जो है सारी प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिएगा दोस्तों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों आप करना क्या है, सबसे पहले आपको जाना है अपने व्हाट्सएप में। जैसे दोस्तों आप अपने व्हाट्सएप के अंदर आ जाते हो दोस्तों, अब आपको यहाँ से करना क्या होता है, जैसे कि आप ऊपर देख सकते हो राइट साइड कॉर्नर में 3 डॉट्स के जो ऑप्शन नज़र आ रहे होंगे, सिंपल सा इसी पर क्लिक करना है। और दोस्तों आपको यहाँ से एक ऑप्शन मिलता है, देख सकते हो आप सेटिंग का। दोस्तों सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और सेटिंग में चले जाना है। दोस्तों जैसे ही आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे दोस्तों, आप यहाँ से इस टाइप से अंदर की ओर आ जाओगे। दोस्तों यहाँ से कि आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, देख सकते हैं आप यहाँ से नोटिफिकेशन का। दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ से आपको देखने के लिए मिलता है। आपको करना क्या है, सिंपल सा इस नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे, जैसे ही आप अंदर की ओर आ जाओगे दोस्तों, यहाँ से आपके सामने ऊपर वाला जो ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा होगा दोस्तों, ट्यून्स का। दोस्तों आपको अगर यदि ऑप्शन ये वाला ऑफ है दोस्तों, इस तरीके से दोस्तों इसको जो है ऑन कर देना है। दोस्तों सिंपल दोस्तों इतना कर लेने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, दोस्तों यहाँ से देख सकते हो आप, फिर थोड़ा सा ऊपर के स्क्रॉल करेंगे, यहाँ से नोटिफिकेशन ट्यून नाम से एक ऑप्शन मिलता है। दोस्तों आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है। यदि आपकी जो है ट्यून नहीं लगी हुई है तो दोस्तों यहाँ से देख सकते हो साउंड एस वाइब्रेशन का जो ऑप्शन है, सिंपल से इस पर क्लिक करना है और आपके मोबाइल में जो भी आपकी ट्यून है यहाँ से आप सेलेक्ट करके लगा सकते हो दोस्तों, बड़ी आसानी से। दोस्तों जैसे कि दोस्तों देख सकते हो, मैं यहाँ से अभी एक लगा दिखाता हूँ, ये देख सकते हो काफ़ी सारी आपको यहाँ से ट्यून जो है देखने के लिए मिलती है। दोस्तों आप चाहो तो यहाँ से कोई सी भी सिलेक्ट करके जो है लगा सकते हो दोस्तों ईजिली। जैसे कि मैं ये वाली सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो सिंपली दोस्तों जैसे ही मैं हटाऊँगा यहाँ से बैग जाऊँगा, और आप चाहो तो फिर एक बार चेक करके देख लेना, ईजिली आपकी जो है नोटिफिकेशन ट्यून लग जाएगी। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे अभी अगर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। दोस्तों इसी प्रकार के जो है हमारे चैनल पर आपको वीडियो मिलती रहती है। चलिएगा मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए बाय और जय हिंद जय भारत दोस्तों।